ओके हेलो डियर स्टूडेंट्स, BGMC फोर्थ सेमेस्टर. वी वर डूइंग विद द पेपर न्यू मीडिया एंड टुडे आई हैव टू स्टार्ट अप विद द लेक्चर 3. द टॉपिक्स विच आई हैव कवर्ड येट आर द ऑनलाइन कम्युनिकेशंस मीनिंग एंड डेफिनेशन, फीचर्स ऑफ ऑनलाइन कम्युनिकेशन, एंड इन द लास्ट लेक्चर आई डिड इंटरनेट एंड इट्स कैरेक्टरिस्टिक्स. टुडे आई एम गोइंग टू स्टार्ट अप विद the new topics, that is the networking, ISP and browsers. Now what is a network? A network is a collection of computers, server, mainframe, network device, peripherals or other devices connected to one another to allow the sharing of data. This is very natural. Networking kya hota hai? Networking a collection hota hai jo aapki ek स्टेटस डेटा को दूसरे तक पहुंचाए, जो आपका जो पर्टिकुलर डेटा है फ्रॉम वन प्लेस टू जो दूसरे प्लेस पर जाता है विद द हेल्प ऑफ द कंप्यूटर्स, सर्वर्स, योर नेटवर्क डिवाइसेस एंड सच कनेक्शंस टू वन अनदर इज़ नोन एज अ शेयरिंग ऑफ डेटा, दैट इज़ द नेटवर्क. एन एग्जाम्पल ऑफ अ नेटवर्क इज़ द इंटरनेट, जो बेस्ट परफेक्ट एग्जाम्पल है दैट इज़ द इंटरनेट. Now which connects million of people all over the world. Internet ki wajah se million of peoples are connecting to each other. That is, and with the help of the network devices. Few of the network devices are there which are making us to be connected with each other. Kyunki agar network nahi hoga, internet nahi hoga, to hamara connectivity kahin nahi hogi aur kahin na kahin jo ek information hai, जो भी गैदरिंग इंफॉर्मेशन है वर्ल्ड वाइड की, नेशन वाइड की, वट एवर, वो हम तक नहीं पहुँचेगी. सो दिस इज़ वेरी मच इम्पॉर्टेंट फैक्टर कि दैट नेटवर्क इज़ द कलेक्शन ऑफ ऑल द थिंग्स विच आर मेकिंग अस टू शेयर द डेटा एंड विद द हेल्प ऑफ दिस इंटरनेट. सो द फाउंडेशन ऑफ नेटवर्किंग आर स्विचेस, राउटर्स, वायरलेस एक्सेस पॉइंट्स. Now these are access points and they are essential for networking basis. ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है. जब तक switches नहीं होंगे, routers नहीं होंगे, wireless connections नहीं होंगे, इस foundation को बढ़ा पाना आगे, जो networking है अपना, जो एक internet के based पर है, वो आगे नहीं बढ़ पाएगा. तो ये सबसे ज़्यादा important factors है जिसकी वजह से it is making us to connect. Through them, the devices connected to the network can be communicate with one another. Now, what are the devices? Devices जो हमको connect करती हैं एक दूसरे से within the network, like the internet. अगर internet अगर हमें कहीं ना कहीं connect करना है, now what happens if in the example if I took, कि suppose if one particular area or one house or if even your one of the friend is having a Wi-Fi connection, is having a net with it. Now what you people do if you are not having a connectivity और आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरत है internet लेने की, तो what you do? You ask your friend to open your Wi-Fi connection, switch on the hotspot, so that you people can get connect and get the information. So that is a one particular device जो आपको दूसरे से कनेक्ट कर रही है एंड विद द हेल्पफुल ऑफ नेटवर्क यू कैन कनेक्ट टू ईच अदर. यू कैन कनेक्ट एंड एसेस योर इंफॉर्मेशन. आप इंफॉर्मेशन एसेस कर सकते हो. एवरीथिंग यू कैन डू इफ़ यू वंस कनेक्टेड टू एनी ऑफ द पर्टिकुलर डिवाइस. सो दैट इज़ व्हाई द वाईफाई कनेक्शन इज़ गोइंग ऑन वेरी मच हाइपर कि येस वंस वी कनेक्ट टू द पर्टिकुलर एरिया एंड देन वी आर कनेक्टेड. So networking is an exchange of information and ideas among people with a common profession or special interest. Usually in an informal social settings, networking often begins with a single point of common ground. Networking ek automatic exchange hai information ka. Aapki jo bhi information hai, जो भी डेटा है, वो किस आइडियाज़ वे ऑफ रूप में आपके
आप तक पहुंच रहा है या नंबर ऑफ पीपल तक पहुंच रहा है, दैट इज़ सो मच इम्पॉर्टेंट. एंड दिस इज़ अ कॉमन प्रोफेशन और स्पेशल इंटरेस्ट विच इज़ मेकिंग इन द इंफॉर्मल ऑफ सोशल सेटिंग. तो नेटवर्किंग बिगिंस विद अ सिंगल पॉइंट ऑफ कॉमन ग्राउंड. एक पर्टिकुलर छोटी सी चीज़ से शुरुआत हुई इसकी. A networking has enabled us to communicate with people in distant land in the matter of seconds. और networking की ही वजह से हम एक दूसरे से communicate कर पाते हैं, एक दूसरे से connect हो पाते हैं within a second. हमें ज़्यादा वक्त नहीं लगता है and we used to get connected to each other. In the last lecture also I told about the internet when I was telling about the internet and its characteristics. So there I have explained you in each and every detail that what it is exactly. So this is not possible in previous years that we can easily talk to our family and friends living far away from us. It is not only the messages that are shared but also the data. पहले के अगर हम कुछ सालों पहले की बात करते हैं, जब इतना ज़्यादा प्रोसीजर जो इंटरनेट का था वो इतना कॉमन नहीं था, बहुत कम लोग ही एक्सेस कर पाते थे, जस्ट बिकॉज ऑफ इट वाज सो मच रीजनेबल एंड बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव था. तो उस टाइम के पीरियड एंड द पीपल हार्डली बॉदर्ड दैट व्हाट्स गोइंग ऑन अराउंड. बट व्हेन इट इज़ बीइंग ऑन द लेवल कि येस नाउ विदाउट दिस इंटरनेट कनेक्शन नथिंग इज़ पॉसिबल, सो पीपल स्टार्ट टेकिंग इंटरेस्ट. और जब लोगों को अपने बेनिफिशियल की चीज़ें जब पता चलती हैं तो वो ऑटोमेटिक चीज़ें कनेक्ट होती चली जाती हैं. पहले जब आप रहते थे तो वी वर हार्डली यूज्ड टू कनेक्ट विद ईच अदर. जो भी हमारे रिलेटिव्स हैं, जो भी हमारे फ्रेंड सर्कल्स हैं, अगर हमसे बहुत दूर है, किसी दूसरे स्टेट में है या किसी इवन अब दूसरी कंट्री में भी है, तो वहाँ पे भी विद इन अ सेकेंड हम एक दूसरे से कनेक्ट हो पाते हैं. एंड वी जनरली यूज़ टू चैट, we generally used to share information, documents and even we can do the video callings also. अगर हमें देखने का मन है तो हम एक दूसरे को देख भी सकते हैं, चाहे कितनी भी दूर से दूर क्यों ना हो, कोई भी स्टेट में क्यों ना हो, किसी भी कंट्री में क्यों ना हो, किसी भी सिटी में क्यों ना हो, वी गेट कनेक्टेड टू ईच अदर इन अ वेरी सिंपल फॉर्मेट विद द हेल्प ऑफ इंटरनेट. तो इंटरनेट इज़ समथिंग विच इज़ नॉट पॉसिबल इन द लास्ट ईयर्स. पहले के ज़माने में, पहले के सालों में ऐसा कुछ भी नहीं था. बट नाउ डेज वी आर इजीली कनेक्टेड एंड वी कैन टॉक टू अवर फैमिली एंड फ्रेंड्स इन अ वेरी इजी सॉल्यूशन विद अ वन सिंगल कनेक्ट. सो नेटवर्क इज़ अ कलेक्शन ऑफ नोड्स एंड लिंक दैट आर कनेक्टेड टू देम. देयर आर टू टाइप्स ऑफ नेटवर्क कनेक्शन, वायर्ड एंड वायरलेस. वायर्ड नेटवर्क क्या होता है? वायर्ड नेटवर्क ऑफर यूजर्स प्लेंटी ऑफ सिक्योरिटी, राइट, एंड द एबिलिटी ऑफ मूव डेटा वेरी क्विकली एंड ईजीली. वायर डेटा आर यूजली फास्टर देन वायरलेस नेटवर्क्स, क्योंकि जब बहुत ज़्यादा वायर्स होते हैं तो उन वायर की जो टेक्निक्स होती हैं, जो करंट फ्लो करता है वो नेचुरल है, बहुत क्विक है और बहुत ईजीली है, जिसकी वजह से जो आपका प्रोसीजर है वो बहुत फास्ट वे सर्विस पे चलेगा, रेदर देन दी वायरलेस नेटवर्क. वायरलेस में कहीं ना कहीं टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से वो चीज़ें, जो सर्वर होता है वो ऑटोमेटिक रन नहीं कर पाता है और कहीं ना कहीं वो डाउन रहता है. सो देर इज़ अ बिग डिफरेंस बिटवीन दीज टू, वायरलेस और वायर नेटवर्क में. तो वायर नेटवर्क ऑफर्स यूजर्स प्लेंटी ऑफ सिक्योरिटीज and the ability to move the data very quickly and easily. Then wired data are usually faster than wireless network. There are three types of systems used by people to set up wired network. So one of the three systems is the Ethernet. Ethernet system जो होता है वो एक पहला ऐसा system है, wired system, which uses copper or coaxial based transport system. जिसके सारे जो तार वगैरह हैं, जितने भी वायर्स हैं, वो कॉपर बेस्ड और कॉक्साइल बेस्ड ट्रांसपोर्ट सिस्टम में होते हैं. द मोस्ट कॉमन केबल फॉर इथरनेट सिस्टम्स आर UTP, दैट इज़ अनशील्ड ट्विस्टेड पेयर.
UTP, the full form is unsheathed twisted pair. Now, wireless or wireless local area network जो होता है LAN, okay, LAN. Now, use the radio waves to connect to computers and other gadgets. जो हमारे जो wireless circuits होते हैं वो हमारे radio waves को connect करते हैं computers से और हमारे अदर गैजेट्स को कंप्यूटर से कनेक्ट कर पाते हैं. तो वायरलेस नेटवर्क्स हैव मेनी बेनिफिट्स सच एज मोबिलिटी, वो आराम से एक जगह से दूसरी जगह से आप मोबिलेबल कर सकते हो. प्रोडक्टिविटी होती है, सिक्योरिटी भी होती है इसमें, एंड कॉस्ट इज एफिशिएंट. और वायर्ड में आपको पूरा वायर भी खरीदने हैं और सब कुछ देखना है कि अब कभी भी जैसे इन केस. हालांकि उसमें प्लस पॉइंट ये होता है वायर नेटवर्क में कि जो फ्लो ऑफ सर्वर है वो बहुत तेज रहता है और बहुत इजी रे होता है. लेकिन उसमें जो अलग प्रॉब्लमेटिक इश्यूज है कि मान लीजिए कहीं कोई एकदम से कुछ भी होता है तो आंधी तूफान में भी तो वायर पूरा हिल जाएगा, कनेक्टिविटी आपकी रुक जाएगी. सो दिस थिंग्स कुड कम. और बहुत लंबा वायर है, कहीं ना कहीं किसी टेक्निकल प्रॉब्लम के चलते कट गया तो अगेन द प्रॉब्लम विल कम. बट इन द वायरलेस कनेक्टिविटी दिस लाइक फॉर एग्जांपल LAN, दैट इज़ द लोकल एरिया नेटवर्क जो होता है जो आपकी रेडियो वेव से कनेक्ट होता है टू द कंप्यूटर्स एंड अदर गैजेट्स ऑल्सो. सो द वायरलेस नेटवर्क्स आर बेनिफिट ऑल्सो, दे आर मूवेबल, एक जगह से दूसरी प्लेस पे आप इजीली लेके जा सकते हैं. सिक्योरिटी बेस्ड होता है, कॉस्ट एफिशिएंट होता है, बहुत महंगा नहीं होता. So there are three main types of network connections. जो network connections हैं वो three main होते हैं, LAN, WAN and MAN. Okay? So LAN is the local area network. WAN is, I think, it's a wide area network. And it's a MAN. Now in the network, the information data is passed in the form of packets. ये अलग अलग तरीके से इनके कनेक्टिविटी पैकेट्स बने हुए हैं कि LAN जो एक कनेक्शन है वो कहाँ कहाँ नेटवर्क का एरिया कनेक्ट करेगा, WAN कितने हिस्से को कवर करेगा और MAN जो है कितने हिस्से को कवर करेगा. तो हर एरिया के नेटवर्क को कनेक्ट करने के लिए ये तीन पर्टिकुलर टाइप्स ऑफ नेटवर्क कनेक्शंस बनाए गए. सो सबका प्रोसीजर, सबका वर्कआउट इज डिफरेंट, बट दे आर टोटली बेस्ड ऑन द डेटा इन द फॉर्म ऑफ packets. Now we are moving to the next topic, that is the ISP. Now ISP is what? It is the internet service provider. In a company such as AT&T, Verizon, Comcast or Bright House that provides internet access to companies, families and even mobile users. तो जो इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर है वो कहाँ कहाँ काम करता है? इट बेसिकली प्रोवाइड्स इंटरनेट, इंटरनेट प्रोवाइड करता है कहाँ? कंपनीज में, फैमिलीज में एंड इवन द मोबाइल यूजर्स. जो मोबाइल चलाते हैं उनको इंटरनेट सप्लाई कैसे होती है? जब आप रिचार्ज कराते हो तब आपको इंटरनेट डेटा मिलता है पर्टिकुलर टाइम पीरियड के लिए, दैट इज़ द मोबाइल यूजर्स. फैमिली पैकेज, अगर आप कोई पर्टिकुलर नाउ जो रीसेंट थिंग जो चल रही है, इफ़ वी टेक अ कनेक्शन ऑफ एनी पर्टिकुलर कनेक्शन लाइक एयरटेल और जियो, तो व्हाट हैपन्स? दे आर कनेक्टेड इंस्टेड ऑफ द केबल कनेक्शन, नाउ दे आर कनेक्टेड टू द इंटरनेट कनेक्शन. कि आप एक इंटरनेट का पैकेज ले लो और उससे आपका पूरा टीवी कनेक्ट होता है, एक महीने के लिए, तीन महीने के लिए या पूरे साल भर के लिए. तो यू कैन कनेक्ट ईजीली, नाउ यू कैन एसेस योर इंटरनेट and through that internet you can also connect to your wi-fi mobiles. मतलब एक कनेक्शन से आप उसका बहुत सारा यूज ले सकते. सो द इंटरनेट इज बीइंग सप्लाइड टू द फैमिलीज, और कंपनीज भी इसी तरीके से लेती है जिससे कि पूरा डेटा उनका चलता है, पूरे उनके स्टाफ का चलता है वाईफाई कनेक्शंस के लिए एंड एवरीथिंग फॉर द पर्पस ऑफ कनेक्टिविटी. दिस इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर is being SS. So ISP use the fiber optics. ISP जो है वो एक fiber optics use करता है, satellites, copper wire
and other forms to provide internet access to its customers. So an ISP has the three equipments and the telecommunication line access the required to have the point of presence on the internet for the geographic area served. The large ISP have their own high-speed lines so that they are less dependent on the telecommunication providers and can provide better service to their customers. वो इतने ही हिस्से में अपने एक ऑटोमेटिक जोन बना रखे हैं कि हमें इतने पर्टिकुलर एरिया के लिए इतना डेटा एसेस करना है, इतनी स्पीड का जो एसेस हो जाए, इजी तरीके से नेट कंज्यूम भी हो जाए एंड डिपेंडेंट ऑन द टेली कम्युनिकेशन प्रोवाइडर एंड कैन प्रोवाइड बेटर सर्विस. और उनका मकसद यही होता है कि वो बेटर सर्विस प्रोवाइड कर सके अपने कस्टमर्स को बिना किसी रुकावट के, बिना किसी प्रॉब्लम के, जो बहुत ईजी वे में इनका एसेस भी हो जाए और काम भी कर. सो अमंग द लार्जेस्ट नेशंस एंड द रीजनल्स ISP आर AT एंड T, वर्ल्डनेट, IBM ग्लोबल नेटवर्क, NCI, नेक्स्टटॉम, UUNET एंड PSINET. तो ये जितने भी नाम बताए गए हैं ये वन ऑफ द लार्जेस्ट नेशनल रीजनल ISP हैं, दैट इज़ द इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर्स. ये कंपनियाँ सारे के सारे बेस्ड हैं नेट्स प्रोवाइड करने के लिए. तो इन्हीं के थ्रू आपको सारा नेट डेटा कनेक्टिविटी जितने भी एसेस करने हैं, जितना भी नेट आपको लेना है, दे विल हेल्प यू. सो एन ISP इज ऑल्सो समटाइम्स रिफर्ड टू एन IAP, दैट इज़ द इंटरनेट एसेस प्रोवाइडर. ठीक, ISP is sometimes used as an abbreviation for independent service provider also to distinguish a service provider that is an independent. जो एक खुद independent रहे, इसको भी नाम एक दिया गया है. तो ISP के बहुत सारे नाम हैं, जैसे कि एक आप जानते ही which is very common, that is the internet service provider. But जो उसका abbreviation है वो it is also known as the इंडिपेंडेंट सर्विस प्रोवाइडर. जो ऑटोमेटिक इंडिपेंडेंट है अपने डेटा पर, अपने सर्विस पर, जब सर्विस देने के बाद ऑटोमेटिक चल रहा है बिना किसी के लिए, इट इज़ टोटली सेल्फ डिपेंडेंट. तो इट इज़ नोन एज इंडिपेंडेंट सेपरेट कंपनीज फ्रॉम द टेलीफोन कंपनीज ऑल्सो एंड इट इज़ समटाइम्स ऑल्सो रिफर्ड टू एज अ IAP. इसको इंटरनेट एसेस प्रोवाइडर के भी रेफर्ड से कहा जाता है. तो बेस्ट इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर 2021 में फर्स्ट इज़ दी Xfinity इंटरनेट, देन Verizon इंटरनेट, AT&T इंटरनेट, स्पेक्ट्रम इंटरनेट, Cox इंटरनेट एंड RCN इंटरनेट, सेंचुरी लिंक इंटरनेट. सो ये कुछ बेस्ट इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर्स हैं जो 2021 के दौरान बहुत फेमस और हिट रहे हैं, जो बहुत हाई पॉपुलेटेड उस पर रहे हैं. दीज आर द बेस्ट सर्विस प्रोवाइडर्स. नाउ वी आर मूविंग टू द नेक्स्ट टॉपिक, ब्राउजर्स. नाउ व्हाट एग्जैक्टली द ब्राउजर्स आर. अ वेब ब्राउजर्स इज कॉमनली रिफर्ड टू एज अ ब्राउजर्स इज एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर फॉर एक्सेसिंग द वर्ल्ड वाइड वेब. ऐसे ब्राउजर्स जो आपके पूरे वर्ल्ड वाइड वेब से लिंक्ड अप होते हैं. जब आप कोई भी चीज़ ओपन करते हो, फॉर एग्जांपल इफ़ यू वांट, जब आपको कोई भी चीज़ सर्च करनी है तो वेयर यू गो. नेचुरल है कि दैट वी पीपल वी स्टार्टिंग अप कि यस आई हैव टू स्टार्ट अप विद दिस पर्टिकुलर गूगल और एनीथिंग. तो जब हम इसको ओपन करते हैं तो इसको ओपन करने के लिए भी वी नीड अ नेट कनेक्टिविटी फ्रॉम वेयर इट हैज़ बीन स्टार्टेड. ओके, so browsers is actually the www, that is www. जब हम कोई भी hyperlink अपना लगाने से पहले www को जब हम type करते हैं, that is the world wide web, तभी हम अपने आगे के procedures को proceed कर पाते हैं. तो उसको करने के लिए we need internet explorer, google chrome, और यू कुछ से वी कैन हैव मोज़िला, राइट. तो जब तक हमारे पास ये ब्राउज़र्स नहीं होंगे, हम किस पे एसेस करेंगे?
इन पे जाने के बाद ही वी कैन सर्च आउट फॉर द गूगल एंड देन द अदर थिंग्स विच वी आर वांटिंग. सो दिस इज़ अबाउट द ब्राउज़र्स विच आर द वर्ल्ड वाइड वेब एसेसिंग सॉफ्टवेयर. इट्स एन एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर. ओके, एंड वॉट काइंड ऑफ सॉफ्टवेयर? इट्स लाइक इंटरनेट एक्सप्लोर, गूगल क्रोम. दीज ऑल आर द इंटरनेट एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर टू एसेस योर इंफॉर्मेशन. Now, when a user requests a web page from a particular website, a web browser retrieves the necessary content from the web server and then display the page on the user's device. Natural hai, jab hame koi bhi cheez access karni hoti hai, koi bhi information, to hum particular cheez ko type karte hain, apni necessities ko content dalte hain usme, aur fir wo web server display karta hai us page ko. Now, common web browsers includes Microsoft Internet Explorer, Google Chrome, Mozilla Firefox, Apple Safari. So these are the best example where we are assessing, or you could say these are the best examples of the application software where we have to assess our content with the help of www and your hyperlink. Okay, so assets enable the browsers to dynamically update the information on a web page without the need of the upload pages. Now, जो number of browsers types हैं वो है Internet Explorer, जैसे कि बताया आपको Google Chrome, Mozilla, Safari, Opera, तो बहुत चल गए हैं and every time it is being producing more and more. So every time you will be seeing new apps to choose. So most popular, जो सबसे ज़्यादा popular है वो Google Chrome है, फिर Microsoft Edge, then Mozilla Firefox and then Apple Safari. So सबसे ज़्यादा जो अगर काम में आता है, if a person is habitual in doing the work, तो he will definitely goes move on to the Google Chrome. So in the run rate if we see, तो state counter marks मार्च में आपका 2021 में जो हाई रेट ब्राउज़र था वो क्रोम का था, दैट इज़ 67.14%. और विकीमीडिया अगस्त 2020 में क्रोम इन 54.9%. देन आफ्टर द क्रोम द सेकेंड इज़ सफारी, थर्ड इज़ एज एंड फोर्थ इज़ फायरफॉक्स. तो ये पूरे रन रेट्स हैं कि सबसे ज़्यादा जो पॉपुलैरिटी है वो कौन से एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर की है जो सबसे ज़्यादा एसेस किया जाता है फॉर जस्ट फॉर द इंफॉर्मेशन डेटा. तो फर्स्ट वन इज़ द क्रोम, सेकेंड इज़ सफारी, देन एज एंड देन फायरफॉक्स. सो दिस इज़ ऑल अबाउट द ब्राउज़र्स. आई होप दैट स्टूडेंट्स दैट यू ऑल आर बी क्लियर अबाउट दैट व्हाट डू यू अंडरस्टैंड अबाउट द नेटवर्किंग, about ISP and about the browsers. In you just have to only get in detail, बहुत अच्छे से इसको पढ़िए, डिटेल में समझिए and try to solve your questions, understand the concept what is being taught for today. That's all for today. I will be uploading your next video very soon. Thank you class.